नमस्कार दोस्तों, साजन क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं सर्दी खांसी में जो बहुत ही उपयोगी है वह हर्बल टी। तो आइए बनाते हैं हर्बल टी। तो हम हर्बल टी बना रहे हैं, तो उसके लिए हम तुलसी के लीव्स लेंगे जो मैंने धो के रखे हैं। 15-20 से थोड़े ज़्यादा है। तुलसी लीव्स लेंगे और मिंट लीव्स वो भी मैंने धो के रखे हैं, वो भी 10-12 है। और 1 गिलास पानी। अब 1 गिलास पानी हम उबलने के लिए रखेंगे, उसमें हम ये लीव्स डाल देंगे। हमारा पानी हमें उबलने के लिए रखा है। इसमें हमने जो तुलसी के लीव्स और पुदीने के लीव्स लिए थे वह डाल दिए हैं। अब इसको बॉईल करेंगे। इसमें मैंने एक छोटा टुकड़ा आदू का लिया है, उसको मैंने कूट लिया है, इसमें डाल रही हूँ। और 1 छोटा चम्मच अजवाइन भी डाल रही हूँ। ब्लैक पेपर 1-2 थे, उसको मैंने कूट लिया था, उसको भी इसमें डाल रही हूँ। अभी इसको थोड़ा बॉईल होने देते हैं। हमारी हर्बल टी उबल के रेडी हो गई है। इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तुलसी कफ खांसी सब में बहुत ही उपयोगी है। काली मिर्च भी एंटी इन्फ्लामेटरी इफेक्ट देती है। अजवाइन पेट के दर्दों में भी बहुत इफेक्ट आता है उसका। हनी है, उसमें कैल्शियम, प्रोटीन और लैक्टिक एसिड बहुत ही होता है। बालों के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। और पुदीना तो फ्रेशनेस और डाइजेशन में यूज होता ही है। तो अब जब थोड़ा गर्म होगा तभी इसमें हम हनी डालेंगे और इसको छान लेते हैं पहले। तो हमारी हर्बल टी रेडी हो गई है। इसमें थोड़ा तीखापन भी होता है, तो हम इसको हनी डालेंगे। 2 चम्मच हनी डाल के मिक्स कर लेंगे जिससे प्रॉपर बैलेंस हो जाए। और इसको थोड़ा जब गर्म, बहुत नहीं पर थोड़ा नरम हो तभी हम पी लेंगे। ये हर्बल टी पीजिए, सर्दी खांसी में बहुत ही इफेक्टिव है। तो आप भी इसको घर पे जरूर बनाइएगा। अभी सर्दी खांसी की सीजन है, तो ये हर्बल टी आप दिन में 1 बार जरूर पीजिएगा। ये बहुत ही इफेक्टिव है। तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।